भाई आज हमारी गाड़ी की फ़ोटो वोटो हुई है, ठीक है दोस्तों। जैसे गियर बॉक्स में जो प्रॉब्लम आ गई थी, आपको पता है गियर बॉक्स कम ही हो गया बिल्कुल। हाँ, उसकी फ़ोटो वोटो ली है केबिन पलट के। तो आपको पता है शीशा ही फूट गया था, शीशे की भी फ़ोटो वोटो ली है, क्योंकि उधर अपनी गाड़ी का एक गाड़ी आई है, नई गाड़ी, उसका 19-16 का, उसका भी काम हो रहा है। ठीक है दोस्तों, अपना सारा काम कंप्लीट हो चुका है। फ़ोटो वोटो लेके अब ये क्या क्लेम पास हो जाएगा, क्लेम पास हो जाएगा, सारा काम फ्री में होगा। ठीक है दोस्तों, कोई पैसा वैसा कुछ नहीं देना। इसकी देखो कंडीशन कैसी हो रखी है, ये भी ठुक पिट के आई है। देख लो इधर सारा उसका काम होता है अपना, इसका डेंट वेंट का भी काम होता है सारा है ना। देखते हैं अब क्या होता है। फ़ोटो वोटो खींच गई है, ठीक है दोस्तों।